أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے. اسے اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں جو غفور ہے غفار ہے کریم ہے ستار ہے. اپنے بندوں سے بڑی محبت کرنے والا انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آنے والا انہیں گمراہی سے نکال کر ہدایت کی طرف لے آنے والا ہے. اسے اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں جو اپنے بندوں کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دینے والا گناہوں سے بچنے کی توفیق دینے والا اور اپنی رحمت سے ڈھانپ کر انہیں جنت میں داخل کرنے والا ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑ کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام ہو. اتنے درود و سلام ہو پیارے آقا پر جتنے ریگستان کے ریت کے ذرات ہیں. اتنے درود و سلام ہو پیارے نبی پر جتنے آسمان کے سیار و ستارے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قابل احترام بزرگو عزیز دوستو نوجوان ساتھیو بعد اس حمد و ثنا اور درود و سلام کے میں نے آپ لوگوں کے آگے دو آیتوں کی تلاوت کی ہے. تین آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے اور یہ تین آیتیں ہماری سلسلہ وار درس کی اگلی کڑیاں ہیں. یہ تین آیتیں سورہ بقرہ سورہ نمبر دو جو کہ پہلے پارے کا سورہ ہے اس کی رکوع نمبر 15 کی بالکل ابتدائی آیتیں ہیں. آیت نمبر 122 123 اور 124 سورہ بقرہ سورہ نمبر دو پارا نمبر ایک رکوع نمبر 15 آیت نمبر 122 123 اور 124. یہاں سے الحمدللہ اللہ کی توفیق سے ہم لوگ رکوع نمبر 15 کی ابتدا کر رہے ہیں. الحمدللہ وما توفیقنا الا باللہ. ہماری جو کچھ توفیق ہے وہ بس اللہ ہی کے رحم کرم پر ہے کہ ہم نے سورہ بقرہ کے کل 14 رکوعوں کا سورہ فاتحہ ملا کر ان آیات کا لفظی ترجمہ اس کی تشریح اور اس کی تفسیر قرآن مجید اور احادیث صحیحہ کی روشنی میں ہم نے سنا. یہ بس اللہ کی توفیق ہے کہ اللہ مجھے بولنے کی توفیق دے رہا ہے اور اللہ آپ کو سننے کی توفیق دے رہا ہے اور اس پر اس کا شان اس کی شان اس کا کرم یہ کہ بولنے اور سننے پر ہمیں ثواب بھی عطا کر رہا ہے اپنی طرح سے رضا کا پروانہ بھی عطا کر رہا ہے. یہ اسی مالک کا بڑا کرم ہے ہم پر کہ ایسی بابرکت مجلس میں ہمیں بار بار بیٹھنے کی اللہ توفیق دے رہا ہے.
अब आइए रुको नंबर 15 की तरफ बढ़ते हैं। आयत नंबर 122 अल्लाह कहता है या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन। सूरह बकरा की ये जो आयत आयत नंबर 122 और उसके बाद आयत नंबर 123 ये आयत हूबहू वैसी ही है जैसे सूरह बकरा के रुकू नंबर 6 की इब्तदाई दो आयत है, जिस पर इससे पहले का हमारा दर्श हो चुका है। सूरह बकरा की रुकू नंबर 6 की इब्तदाई दो आयतें आयत नंबर 47 और 48। मुश्किल से एक या दो लफ्ज का फर्क है, बाकी दोनों आयतें हूबहू वैसी है। जैसा कि आज के दर्श की आयतों की तिलावत करता हूं, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन। तर्जुमा यह होता है ऐ औलाद याकूब, याद करो हमारी उन नेमतों को जो हमने तुम पर की हैं, और बेशक हमने तुमको सारे जहानों पर फजीलत दे रखी है। तात्पर्य 123 वत्तकु يوم لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون। और डरो उस दिन से जिस दिन कोई नफ्स किसी नफ्स के काम ना आए, कोई शख्स किसी शख्स के काम ना आए जर्रा बराबर भी, और उस वक्त किसी से कोई बदला और फिदिया भी कबूल नहीं किया जाएगा और नहीं किसी की सिफारिश किसी के हक में काम आएगी और नहीं कोई एक दूसरे की मदद करने वाला है। ये था लफ्जी तर्जुमा आपके आगे सूरह बकरा के रुकू नंबर 15 की इब्तदाई दो आयत आयत नंबर 122 और 123। अब जो सूरह बकरा की रुकू नंबर 6 की इब्तदाई दो आयत है यानी आयत नंबर 47 और 48 उसका तर्जुमा देखते हैं या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन। ऐ औलाद याकूब, याद करो हमारी उन नेमतों को जो हमने तुम पर की हैं और तुम्हें सारे जहानों पर हमने फजीलत दी। वही तर्जुमा आयत नंबर 148 आयत नंबर 48 रुकू नंबर 6 की आयत वत्तकु यौम ला तज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन व ला युक़बल मिन्हा शफ़ाअतुन वला युखज़ मिन्हा अदलुन वला हुम युनसरून। बस अल्फाज कुछ आगे पीछे और कुछ ज्यादा और कुछ कम है। क्या आयत 48 और डरो उस दिन से जिस दिन कोई नफ्स किसी नफ्स के जरा भी काम ना आए, कोई शख्स किसी दूसरे शख्स के जरा भी काम ना आए और किसी से कोई सिफारिश कबूल ना की जाए। यहां पे किसी शख्स क्या दूसरे शख्स के काम न आना, उसके बाद शिफात का तस्किरा है, यहां पर रुकू नंबर 16 में फिदिया का तस्किरा है, बदले का तस्किरा है, शिफात के बाद वाला युखज़ मिन्हा अदलुन रुकू नंबर 6 में, यानी किसी से कोई बदला लिया नहीं जाएगा। मैं गुनहगार हूं, ये गुनाह के बदले ये माल दौलत दुनिया की भी अगर क्यों ना दे दे, तब भी वो दुनिया की माल दौलत उसके गुनाहों के बदले माफी के लिए कबूल नहीं की जाएगी। उसका तस्करा वलाम युनसरून, ये आयत भी वलाम युनसरून पर ही खत्म होती है। वो या के दोनों हो बहु वही है, बस अल्फाज आगे पीछे है, माना मफहूम इसका वही है कि अल्लाह ताला जहां रुकू नंबर 14 तक लगातार बनो इसराइल के बुरे खसाइल रदील खसाइल का जिक्र करता है और उन्हें नसीहत करता रहता है बार बार और कहता है कि देखो मैंने तुम पर बहुत इनामात किए हैं और तुम उन इनामात के ये सिला दे रहे हो कि मेरा नबी तुम्हारे पास आया और तुमने उसका इनकार कर दिया और कहा कि ये तो जादूगर है, ये तो दीवाना है, ये तो किसी से सीख कर आता है, न जाने कैसे कह जाता तुमने किए जबकि तुम अहले किताब यानी मेरे अंबिया की नस्ल में से हो, तुम पर मेरी किताबें नाजिल हुई, तुम किताबों को मानने वाले होकर
तुम मेरी नाशुकरी कर रहे हो, मेरे नबी का इनकार करते हो। याद करो मेरी नियामतों को। बार बार अल्लाह ने इस किस्म की तंबी औलाद याकूब कहकर अल्लाह ने तंबी की, बनो इसराइल को, बनो यानी बेटे, इसराइल यानी याकूब अलैहिस्सलाम का लकब है। याकूब अलैहिस्सलाम कौन? इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोते, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। हर याकूब अलैहिस्सलाम की जो पूरी औलाद है वो यहूदी और ईसाई है, उनकी औलाद को यहूदी और ईसाई कहते हैं। तो ये औलाद याकूब जो यहूदी और ईसाई है उनको मुखातिबत करते अल्लाह कहता है कि अए याकूब की औलाद, हमने तुम में अंबिया भेजे, तुम में किताबें हमने नाजिल की, तुम पर बहुत सारे एहसानात हमने किए कि तुमको धूप लगती तो हम बादलों से हमने तुम पर साया किया, तुमको प्यास लगी तो हमने पत्थरों में से तुम्हारे लिए पानी निकाला। अरे कैसे कैसे इनामात और एहसानात हमने किए, खाने पीने के लिए कुछ नहीं था तो हमने मन और सलवा तुम्हारे नाजिल किया, आरामदा बिठाकर खिलाया, न जाने कैसे कैसे इनामत और एहसानात किए, और तुम उसका बदला ये दे रहे हो कि तुम नबी का इनकार करते हो, जबकि मेरे नबी का नाम, मेरे नबी का जिक्र, मेरे नबी की सिफात, खसाइल सब तुम्हारी किताबों में पाते हो, सब की सब मैच होती है। हाँ, ये वही शख्स है जिसका तस्करा हमारी किताबों में पाया जाता है, तब भी तुम मेरे नबी का इनकार करते हो, ये मुनासिब बात नहीं है, मेरी उन इनामात को याद करो। मेरे नबी के नाजिल करने से पहले सारे जहानों पर तुम्हें फजीलत थी, तुम फजीलत वाले लोग थे, अफजल लोग थे, मगर तुमने तुम्हारी शरारतों की वजह से, तुम्हारी नाफरमानियों की वजह से तुमने ये अफजलियत खो दी, अफजलियत के मुकाम पर जब तुम उतर गए, अब अफजलियत के मुकाम पर जो लोग बैठने वाले हैं वो उम्मत मुहम्मदिया। क्या भूल गए कि हमने तुम्हें सारे जहानों फजीलत दी थी, मगर तुमने वो फजीलत खो दी। फिर अल्लाह ताला डराता है यानी बनु इसराइल को, यहूदियों ईसाइयों को, अहले किताब को कि वत्तकू, डरो तो सही, तुमने दुनिया की गर्ज से, दुनिया के चंद फायदे के लिए, दुनिया की थोड़ी शान शौकत और इज्जत के लिए, दुनिया के थोड़े माल और मता के लिए तुमने दीन में तहरीफ की, दीन को बदल दिया, दीन के मसाइल को अपने मर्जी से घड़ लिया, जिसको चाहा उसको हलाल कर दिया, जिसको चाहा उसको हराम कर दिया, जिसके लिए मसला एक ही है, जिसके लिए चाहा हलाल किया वही मसला दूसरे के लिए हराम किया, कहा ये मालदार था तो उसके लिए हलाल हो गया, या अगर गरीब है तो उसके लिए हराम कर दिया, अपनी मर्जी से दीन में तहरीफ कर दी। याद करो, ना डरो उस दिन से जिस दिन कोई शख्स किसी के काम नहीं आने वाला, तुम सब के सब मेरे पास अकेले अकेले आओगे, मैं सबका हिसाब किताब लूंगा, सबसे सवाल जवाब करूंगा मैं। उस दिन से डरो कि कोई शख्स किसी के काम न आने वाला है, और न ही कोई बदला और फिदिया किसी से लिया जाने वाला है, और तुम्हारा अगर ये गुमान है कि यीशु मसीह ने, ईसा अलैहिस्सलाम, तुम्हारे गुमान के मुताबिक तुम्हारे सारे गुनाहों का कफारा देते हुए वो अपने आप को सूली पर चढ़ा लेते हैं, और तुम्हें कल कयामत में हशर के मैदान में जब रब इन ईसाइयों से सवाल करेगा कि इतने गुनाहों का क्या जवाब है तुम्हारे पास, तो तुम कहोगे कि ईसा यानी यीशु मसीह हमारी सिफारिश करके हमें जन्नत में दाखिल कर देंगे, ये गुमान तुम्हारा गलत है। वला यकबल मिना अदल वला तनफउहा शफा, लफ्ज तनफउ यानी नफा से बना हुआ लफ्ज है, शिफात उस वक्त नफा नहीं देगी, गुनहगार शख्स को, जालिम शख्स को सिफारिश उस वक्त क्या नफा नहीं दे सकती। तो ये अहले किताब को नसीहत कर रहा है, इसमें जहां अहले किताब को नसीहत कर रहा है वही उम्मत मुहम्मदिया को भी अल्लाह ताला नसीहत कर रहा है कि ऐ मेरे नबी के मानने वालों, जहां ये गलतियां इन अहले किताब में पाई जाती हैं, हो सकता है तुम में ये गलतियां आए, और यकीनन आ रही है और आ चुकी है, अगर इन गलतियों के शिकार अगर तुम होते हो तो याद रखो, डरो उस दिन से, तुम भी आखिरत में अल्लाह के अदाब से, अल्लाह की पकड़ से नहीं बच सकते, और वो दिन है
जिस दिन कोई शख्स किसी का काम नहीं आ सकता, नहीं कोई बदला और फिदिया दिया जा सकता है और नहीं सिफारिश फायदा मंद है। आप पता नहीं कितने मुसलमानों को यह वहम और गुमान है, खुशफहमी में मुबतला है कि साल में एक बार गौसे पाक को खुश कर लेते हैं, एक बकरा जुबा करके एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ते। अल्लाह अकबर, ऐसे लोग हमने देखा है। मगर कहते हैं गौसे पाक का हम दामन पकड़ लेंगे और वो हमारी सिफारिश करके रब से, अल्लाह अकबर, अस्तगफुर, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, रब से झगड़ा करेंगे और हमें जन्नत में दाखिल करेंगे। वला तन्फउहा शफाअ, उस वक्त सिफारिश काम नहीं आएगी, सिफारिश और शिफात काम नहीं आ सकती। इसके तालुक से काफी तफसीलन मैंने पिछले, इससे पहले जब दर्श हुआ था इन आयतों पर, मैंने बताया कि सिफारिश की एक लिमिट है। बहुत सारे शराइत अल्लाह ने बयान किए कि किसकी सिफारिश अल्लाह कबूल करेगा, किसके हक में अल्लाह कबूल करेगा, किसको इजाजत देगा। जैसे एक नुकता ये समझते चले कि अल्लाह ताला अगर किसी को इजाजत दे कि आप सिफारिश करो और किसी के तालुक से सिफारिश करें, तो अल्लाह कहता है तीसरे पारे के अंदर, जो भी शख्स सिफारिश कर रहा है उसका सिफारिश करना भी सवाब यानी सही और हक हो, अगर उसका सिफारिश करना हक ना निकले तो इसके गुनाह इसके सर पर लाद दिए जाते हैं। गुनहगार है एक आदमी ने सिफारिश कर दिया, जबकि नहीं करना चाहिए गुनहगार शख्स की सिफारिश, कर दिया तो गुनहगार के गुनाहों को उठाकर उसके सर पर डाल दिया जाए। सूरह निसा में अल्लाह ने कहा जिसने भी अच्छी सिफारिश की उसमें से उसको बदला मिलेगा, जिसने बुरी सिफारिश की उसमें से उसको बदला मिलेगा। तो आखिरत के दिन कोई खेल खिलौने वाली बात नहीं है कि दुनिया में रहकर अहमाल करें ही नहीं, अल्लाह को याद ही ना करें, उसके लिए नमाज न पढ़े, या पढ़े तो कभी दिल में आया तो पढ़ लिया, कभी नहीं पढ़ लिया, और यह समझ बैठे कि जन्नत हमारी तो बाप दादा की जायदाद है, बस जिला वतन कर दिए गए वापिस जाना है। ये गुमान लोगों का अगर है तो कसम खुदा की आखिरत का कभी डर नहीं आता। अल्लाह कहता है वत्तकू, डरो, अल्लाह तो डराना चाहता है न सिर्फ अहले किताब को बल्कि मुसलमानों को भी। वो कहता है वला युनसरून, कोई किसी को सब मदद नहीं कर सकता, नहीं करने वाला। आयत नंबर 122 और 123। आइए आयत नंबर 124 की तरफ बढ़े, यहां से मजमून बदलता है, बिल्कुल नया मजमून जो अब तक हमने सुना नहीं है। रुकू नंबर 14 तक अब तक हमने जो मजमून नहीं सुना है वो मजमून हमें यहां पर सुनने में मिल रहा है, वो है आयत नंबर 124 में अल्लाह कहता है وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ وَإِذْ ابْتَلَى اور وَنِ اور اِذَا اِذْ یعنی جب ابْتَلَى اردو میں لفظ استعمال کرتے ہیں مبتلا اردو میں इतना मुबतला लफ्ज इस्तेमाल करते हैं हम मुलविस होने को, यानी वो शख्स मुबतला हो गया यानी मुलविस हो गया, जबकि मुबतला के मानी मुलविस एक अलग कंसेप्ट से एक अलग सोच से बोला जाता है। असल में इब्तला मुबतली के मानी आजमाइश के, जब हम कहते हैं कि फला शख्स फला चीजें मुलविस हो गया, इसका मतलब वो उसमें आजमाइश में फंस गया, ये बोलना मकसूद होता है। इब्तला मुबतली यानी आजमाइश, और जबकि इद इब्तला, और जबकि हमने आजमाया, किसको आजमाया, इब्राहिम, इब्राहिम को किसने आजमाया, रब्बुहू उसके रब, और जबकि आजमाया इब्राहिम अलैहिस्सलाम तस्लीम को उसके रब ने किन चीजों से, बिकलिमातिन कलिमात से, फअतम्महुन्न लिहाजा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हें मुकम्मल कर दिया। अतम तमाम से बना हुआ लफ्ज है, तमाम यानी मुकम्मल होना, यह था लफ्जी तर्जुमा। क्या मतलब निकलता है इसका, वही तला इब्राहिम रब्बुहू बिकलिमातिन फअतम्महुन्न, और याद करो उस वक्त को जबकि हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम
को यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब ने उन्हें आजमाया कलिमात के जरिए से, वो पूरे उतरे, वो उन्होंने उन कलिमात को पूरा किया। अब सबसे बड़ा मामला यही है कि लफ्ज कलिमात किसको कहा जा रहा है, कलिमे की जमा कलिमात, लफ्ज कलिमात किन चीजों को कहा जा रहा है, ये सबसे बड़ा सवाल है। यहां पर कलिमे से मुराद या कलिमात से मुराद अहकाम है। क्या है? अहकाम है, अहकाम है शरीयत। अल्लाह ने जो शरीयत के अहकाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनमें पूरे उतरे, किसी चीज में कमी नहीं की। अल्लाह ने जो हुक्म दिया उसको पूरा किया। मनासिक हज मुराद है, कलिमा से मुराद। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जितने हज के अहकाम सिखाए और जो जो अल्लाह ने हुक्म दिया, कहा कि इसकी दीवारें खड़ी करो, इब्राहिम सलाम ने काम शुरू किया। हज के अंदर जो जो अरकान अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बतलाया, वो सब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किए। कभी उसमें कजी, कभी नाफरमानी, कभी सुस्ती और काहली इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहीं की। मनासिक हज। ज़ुबह पिस्र, माना यहां पे कलिमा से मुराद ज़ुबह पिस्र, अपने ही बेटे को अपने ही हाथों से हुक्म खुदावंदी के तहत जुबा करने के लिए तैयार हो। ख्वाब देखा इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और अंबिया के जो ख्वाब होते हैं वो सच्चे होते हैं, यानी आपके और मेरे ख्वाब ऐसे होते हैं जो ख्याली हो सकते हैं, देखने के बाद जिनकी कोई वैल्यू नहीं है। बट अंबिया जब ख्वाब देखते हैं किसी काम के करते हुए, वो अल्लाह की तरफ से होते हैं। अंबिया के ख्वाब सच्चे ख्वाब होते हैं। तो इब्राहिम सलाम ख्वाब देखते हैं कि अपने बेटे को जुबा कर रहे हैं, फौरन उठे, कहा ये तो अल्लाह का हुक्म है, अपने बेटे से बातचीत की, बेटा भी तैयार हो गया, अपने ही बेटे को लिटाकर छुरी से जुबा करते हैं। ये आजमाइश थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अल्लाह की तरफ से, इसमें भी पूरे उतरे। कलिमात में ये सब तशरी और तफसीर आती है। इसी तरह हिजरत करना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी कौम में रहे, बहुत दावत दी, नहीं माने, उस मुकाम को छोड़कर जाना पड़ा, अपने घर बार अपने वालिद मोहतरम को छोड़कर जाना पड़ा। इसी तरह नारे नमरूद की आजमाइश, नमरूद की आग लगा दी गई और इब्राहिम को उसमें जलाने की काविश और कोशिश की गई, इब्राहिम सलाम बिल्कुल सही सलामत उतर आए। ये भी आजमाइश थी, आग में चले जाने की हिम्मत करना और उसको फेस करना, उसके लिए तैयार होना, बहुत हिम्मत की बात है। इब्राहिम सलाम तैयार हो गए, यहां तक के आग में फेंक दिया गया। मामला कब तक चल रहा है? इब्राहिम सलाम की हिम्मत की दाद दीजिए कि इब्राहिम सलाम पक्के इरादे के साथ आग में कूदने के लिए बिल्कुल तैयार, यहां तक के दुश्मनान इस्लाम, दुश्मनान खुदा उन्हें उठाकर आग में फेंक देते हैं। उस वक्त रब का हुक्म होता है, या नारो कूनी बर्दम व सलामा, ऐ आग मेरे बंदे इब्राहिम के लिए तू ठंडी और सलामती वाली हो जा। इब्राहिम सलाम अभी गिरे भी नहीं, अल्लाह का हुक्म पहुंचा और दहकती हुई आग ठंडी और सलामती वाली बन गई। ये क्या थी? आजमाइश थी। ये सब कलिमात में आते हैं। क्या क्या आते हैं कलिमात में? अहकाम शरीयत। इब्राहिम सलाम को जो कुछ अल्लाह ने अहकामात दिए दीन के, उस पर अमल करके बतलाए, इसमें सुस्ती और काहली नहीं। इसी तरह मनासिक के हज, हज के अरकान जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने सिखाया उसको पूरा किया। इसी तरह बच्चे को, अपने बेटे को, अपने फर्जंद को जुबा करने का हुक्म दिया गया तो उस पर भी पूरे कामयाब और कामरान उतरे। हिजरत करना पड़ा अपने मुकाम को छोड़ना, जो कि बहुत बड़ी दिक्कत की बात है, मुश्किल, उसमें भी कामयाब हो गए। इसी तरह नारे नमरूद की आजमाइश हुई तो उसमें भी कामयाब हुई। तो अल्लाह कहता है इब्तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, और जबकि हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम तस्लीम को आजमाया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनके रब ने आजमाया कलिमात के जरिए से, अहकाम शरीयत के जरिए से, हिजरत के जरिए से, नारे नमरूद के जरिए से, ज़ुबह पिस्र के जरिए से, फअतम्महुन, तो वो पूरे के पूरे कामयाब और कामरान उतरे। फअतम्महुन, उन आजमाइशों में वो पूरे उतरे, उन्होंने सारे कामों को पूरा किया। आयत नंबर 124 का पहला टुकड़ा खत्म होता है। यहां जो पहले टुकड़े में अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो तारीफ की वो यूं थी
कि अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी में जगह जगह मौका ब मौका आजमाता रहा। हर बार इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरे के पूरे उतरते रहे, कभी फेल नहीं हुई। अंबिया में सबसे ज्यादा तारीफ अल्लाह ताला अगर किसी की करता है कुरान मजीद में तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की करता है। और उनको अल्लाह ने लकब दिया, क्या दिया? ये मेरे खलील है। खलील किसको कहते हैं? खलील रफीक के माने में नहीं है, खलील दोस्त के माने में नहीं है, खलील उसको कहते हैं जो सबसे करीब हो। तो इब्राहिम सलाम को अल्लाह ने क्या कहा? खलील है, इसलिए हम इब्राहिम खलीलुल्लाह कहते हैं। इतनी तारीफ की इब्राहिम सलाम को, यहां तक कि कुरान मजीद के आयतों को और वाक्यात और किस्सों को पढ़ने के बाद ऐसा लगता है वाकई इब्राहिम सलाम इमामुल मवाहिद है। कौन है? तौहीद परस्तों के इमाम। अगर सही तौहीद, सही अकीदा अल्लाह के ताल्लुक से अगर जानना है तो इब्राहिम सलाम के वाक्यात में मिलता है। इसी तरह बहुत सी जगह पर अल्लाह ने इब्राहिम सलाम की तारीफ की है। एक आयत हम देखते हैं जहां पर अल्लाह ताला बड़े प्यारे अंदाज से इब्राहिम सलाम की तारीफ करता है, कहता है सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 120 से 123 तीन आयते हैं। अल्लाह कहता है इन्ना इब्राहिम कान उम्मा, बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो एक पेशवा थे, वो एक सरदार थे। इब्राहिम सलाम एक पेशवा थे। यहां पर बाज उलमा बाद में फसर ने लफ्ज उम्मा उम्मत का लफ्ज ये भी इस्तेमाल किया कि बेशक इन इब्राहिम कान उम्मा, बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरे एक उम्मत थे। इस पर उलमा कहते हैं कि अगर कोई शख्स हक पर हो और वो अकेला हो तो वो एक उम्मत हो जाता है। हक पर अक्सरियत और अकलियत का कोई मेयार नहीं है। जो बहुत ज्यादा लोग हो वो हक पर, जो कम लोग हो वो बातिल पर, ऐसा कोई उसूल नहीं बनता। उसूल ये बनता है कि अगर कोई शख्स अकेला है मगर हक पर है तो वो एक उम्मत हो जाता है। उम्मत किसको कहते हैं? बहुत बड़ी जमात को कहते हैं। तो अल्लाह ने लफ्ज उम्मा इब्राहिम सलाम के लिए इस्तेमाल किया और कहा इन्ना इब्राहिम कान उम्मा, इब्राहिम सलाम अकेले ही पूरी पूरी एक उम्मत थे। क्यों? हक पर अकेले, पूरी उनकी कौम उनके बाप को मिलाकर सब के सब बातिल गुमराही पर थे, फिर भी इब्राहिम सलाम की जीत होती है। क्यों? हक ये नहीं देखता है कि कितने लोग उसके मानने वाले हैं। और अल्लाह जब गलबा देता है तो ये नहीं देखता है कि कितने लोग मानने वाले फला की देखो फला मसले को। अल्लाह ये देखता है कि हक मसला कौन सा है और इसके मानने वाले कितने हैं। दो भी है तो अल्लाह 2,000 पर गालिब कर देता है। अक्सरियत और अकलियत का मैार दीन इस्लाम में नहीं है। अच्छा, बहुत सारे लोगों को जब कोई मसला बयान किया जाता तो कहते इतने सारे लोग इस मसले को मानते हैं जो कि ये सब गलत है। नहीं, ये उसूल ही गलत है, ये उसूल ही गलत है। उसूल सही ये है अगर वो हक है और एक ही शख्स अगर मानने वाला है तब भी हक हक है, सच्चाई सच्चाई है। आगे अल्लाह कहता है क़ानितल लिल्लाहि हनीफा, पूरे के पूरे फरमाबरदार अल्लाह के लिए हनीफा यकसू होकर। इब्राहिम सलाम को अल्लाह ताला कह रहा है कि फरमाबरदार तो थे अल्लाह के मगर कैसे हनीफा यकसू होकर, सिर्फ अल्लाह की इबादत करते थे, किसी और की इबादत नहीं करते थे। वलम यकू मिनल मुशरिकीन, मुशरिकों में से तो कभी थे ही नहीं। क्यों कह रहा अल्लाह ताला? उसका जवाब आपको आगे के इस टुकड़े में आएगा, जिस बात पर जिस आयत पर हमारा दर्स हो रहा है उसके आगे टुकड़े में इसका जवाब आएगा कि अल्लाह ताला ये क्यों कह रहा है वलम यकुन मिनल मुशरिकीन, वो मुशरिकों में से नहीं थे। याद रखिए इस नुक्ते को। आगे अल्लाह कहता है शाकिरल लिअनअमिह, देखो तारीफ कर रहा है इब्राहिम सलाम, कहता है शाकिरल लिअनअमिह, पूरे शुक्र गुजार हमारी सारी नियामतों के। अल्लाह अकबर, ऐसे अल्फाज किसके लिए इस्तेमाल किया अल्लाह ने कुरान में? किसके लिए? सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए। सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए अल्फाज है पूरे शुक्रगुजार हमारी नियामतों के, जो जो नियामत हमने दी पूरे शुक्रगुजार। अल्लाह अकबर,
कयामत तक इनका नाम हर जमात, हर फिरके, हर अदियान, हर दीन में इनका नाम रहने वाला है। इतनी तारीफ अल्लाह ने इब्राहिम सलाम की और कहा इजतबाहु, ये हमारे बरगजीदा थे, सेलेक्टेड, मुजतबा यानी चुने हुए, स्पेशली चुने हुए, तारीफ कर रहा है। वो हदाहु इला सिराते मुस्तकीम, सिराते मुस्तकीम की सही हिदायत भी हमने इन्हें अता की थी, सही समझ सिराते मुस्तकीम की हमने इन्हें दी थी। वो आतैनाहु फिद दुनिया हसना, हमने इन्हें दुनिया में भी भलाइयां दी। वह इन्नहु फिल आखिरत लमिनस सालिहीन, और आखिरत में नेकोकारों में होंगे, नेक लोगों में होंगे। तो आयत से मालूम हुआ कि जो सबसे ज्यादा अल्लाह का शुक्रगुजार हो जाता है, सबसे ज्यादा अल्लाह की फरमाबरदारी करता है, तो अल्लाह उसको दुनिया में भी सुकून देता है, दुनिया में भी अच्छी जिंदगी देता है। इस आयत से लोगों के इस बदअकीदगी का तोड़ मिलता है। लोग ये कहते हैं दीनदार ज्यादा नहीं बनना, बस आखिरी आखिर उम्र में थोड़ी दाढ़ी छोड़ लेंगे, पांच वक्त नमाज पढ़ लेंगे, जवानी में सारे ऐश कर लो, बचपन में भूल जाओ कि क्या जवानी हो क्या बुढ़ापा, बचपना तो खेल तमाशा है, खूब खेलो, ज्यादा पढ़े, ज्यादा दीन में अगर दिमाग डालेंगे तो दुनिया नहीं कर सकते, दुनिया हाथ से निकल जाती, कमाएंगे कौन, बी बच्चे को पेट कौन पालेगा, एक नहीं दो नहीं तीन बच्चे हो गए, जबकि दो ही रखना चाहिए था, हम दो हमारे दो, अब तीन हो गए, अब तीन को कौन पालेगा, इन्हें डॉक्टर इंजीनियर कौन बनाएगा, इसलिए दीन में दिमाग मत डालो। और बात लोग कहते हैं अगर किसी को जिन वगैरह लपेट लेता है असरात में मुलैस हो जाता, कहते हैं लगता है रात में कुरान पढ़ रहा था। अच्छा, और कुरान पढ़ने के नुकसान है कि जिन हावी हो जाता है, तो इसका मतलब दीन तो नुकसान वाला है, नुकसान वाला दीन है, नऊज बिल्ला, फायदा वाला दीन नहीं है, फिर क्यों अल्लाह ने मुसलमान बनाया, नुकसान बनाया, नुकसान पहुंचाने के लिए अपने आप को, नऊज बिल्ला, ये मुसलमान, ये मुसलमानों की बदअकीदगी है दीन के ताल्लुक से। जबकि अल्लाह कहता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूरे के पूरे शुक्र गुजार थे, तो हमने उन्हें दुनिया में भी सुकून वाली बेहतरीन जिंदगी दी। मालूम है जितना दीन से जुड़े हैं उतना दुनिया भी बेहतरीन होने वाली है और आखिरत भी बेहतरीन। इसलिए तो अल्लाह ने सूरह बकरा में आगे आता है, अल्लाह कहता है कि जो काफिर लोग हैं वो हमसे ये दुआ करते हैं, ऐ अल्लाह जो कुछ हमें देना है सब दुनिया में दे, जो कुछ हम करें नेक अमल उसका बदला हमें दुनिया में ही दे दे। कौन कहते हैं सर? काफी। और जो ईमान वाले मोमिन है वो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाब अन्नार, तीन चीजें मांगते हैं मोमिन। बताओ कितने लोग मांग रहे हैं ऐसा? अब मांग रहे तो दिल उस वक्त जिंदा नहीं रहता, क्या पढ़ रहे हैं समझ में नहीं आता, क्या मांग रहे हैं नहीं समझ में आता। क्या मांगते मोमिन लोग? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, अल्लाह हमें दुनिया में भी भलाई दे, फिर आखिरत हसना और आखिरत में भी भलाई दे, वकीना अज़ाब अन्नार और हमें जहन्नम की आग से बचा। इससे मालूम हुआ कि मोमिनों को अल्लाह ताला दुनिया में भी अच्छी जिंदगी देने वाला है, सुकून वाली जिंदगी देने वाला है और आखिरत में कामयाब भी करने वाला है। दीन से जितना ज्यादा जुड़ेंगे, दीन में जितना ज्यादा शौक पैदा करेंगे, जितने ज्यादा नेक अमल करेंगे, जितने ज्यादा गुनाहों से बचेंगे, अल्लाह दुनिया की जिंदगी भी अमन व अमान वाली बनाएगा। आगे अल्लाह कहता है वहीया इलैका अन तबअ मिल्लत इब्राहिम हनीफा वमा काना मिनल मुशरिकीन, फिर हमने वही की ऐ नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ नबी ऐ मोहम्मद तुम्हारी तरफ हमने ये वही की कि इन तबअ मिल्लत इब्राहिम, कि तुम इब्राहिम की मिल्लत की पैरवी करना, इब्राहिम के दीन की पैरवी करना। क्यों? और पूरी तरह एक्सो होकर। कैसे? वमा काना मिनल मुशरिकीन, क्योंकि वो मुशरिकों में से नहीं थे। अल्लाह ने नबी को यह हुक्म दिया कि तुम इब्राहिम की मिल्लत पर ही चलना, इसलिए आप बार बार कहते थे ये दीन दीन इस्लाम मेरे दादा इब्राहिम का है या मेरे बाप इब्राहिम का है, बार बार कहते थे। यहां तक के बाद जगह आप कहा कि तो ये सुन्नत इब्राहिम की है, तो ये सुन्नत इब्राहिम की है, बार बार कहते थे आप, अल्लाह ने हुक्म दिया था। तो ये सूरह नहल 16 के आयत नंबर 120-123 जिसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला तारीफ करता है। वइब्तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्माहुन, और जबकि आजमाया इब्राहिम को उसके रब ने कलिमात से, आजमाइशों से, और वो पूरे के पूरे उसमें
सही और साबित उतरे। 124 का पहला टुकड़ा। दूसरा टुकड़ा, قال إني جاعلك للناس إماما قال कहा, इशारा अल्लाह की तरफ, अल्लाह कहता है कहा अल्लाह ने, अल्लाह खुद कह रहा है कहा अल्लाह ने, इन्नी बेशक मैं जाइलुक बनाता हूं ऐ इब्राहिम तुझे, लिन्नास लोगों के लिए, कयामत तक के आने वाले, इमामा इमाम बनाता हूं, पेशवा बनाता हूं ऐ इब्राहिम, मैं तुझे सारे इंसानों के लिए, कयामत तक के आने वाले इंसानों के लिए मैं तुझे इमाम और पेशवा बनाता हूं, तू आइडियल और मॉडल रहेगा, लोग तुझे देखकर दीन समझेंगे। इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, ऐ इब्राहिम मैं तुझे कयामत तक आने वाले इंसानों के लिए तुझे पेशवा और इमाम बनाता हूं। अल्लाह ने ये कहा है ना, ऐ इब्राहिम मैं तुम्हें पेशवा और इमाम बनाता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वाकई हर एक का इमाम और पेशवा बनाया। न सिर्फ मुसलमान इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना इमाम और पेशवा मानते हैं, जैसा कि मैंने आप सल्लम की जुबानी कहा कि आप सल्लम बार बार अपने आप को कहते थे कि मैं मिल्लत इब्राहिम का मानने वाला हूं, तो मुसलमान जहां इब्राहिम सलाम को अपना पेशवा इमाम मानते, वह यहूदी और ईसाई भी इब्राहिम सलाम को अपना इमाम और पेशवा मानते हैं, क्योंकि जैसा मैंने कहा यहूदी और ईसाई ये इब्राहिम सलाम की औलाद में से, इब्राहिम सलाम के बेटे इसहाक, इसहाक सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम की पूरी औलाद बनो इसराइल यानी अहले किताब यानी यहूदी और ईसाई, ये भी इब्राहिम सलाम को बड़ी इज्जत की निगाह से देखते थे। न सिर्फ यहूदी और ईसाई बल्कि मुशरिकीन तक इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना इमाम और पेशवा मानते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब की बात होती तो कहते थे हम दीन इब्राहिम के मानने वाले हैं। क्या कहते थे मुशरिकीन मक्का के काफिर और मुशरिक, क्या कहते थे? हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मानने वाले, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन के मानने वाले हैं। अल्लाह ने सूरह अनआम अगर आप पढ़कर देखें, सूरह नंबर 6 है, वहां पर मुशरिकों की अल्लाह ने खूब खिंचाई की, खूब नसीहत की और कहा अगर तुम इब्राहिम के मानने वाले हो तो वो जानवर जो तुम जुबा करते हो गैरुल्लाह के नाम पर, जानवर तो अगर नर पैदा होता है उसका बच्चा तो तुम आदमी लोग काट खाते हो, अगर मुर्दा पैदा होता है तो औरतों को भी खिलाते हो, ये हलाल हराम का तरीका तुम कहां से लाए? जबकि अगर दीन इब्राहिम के मानने वाले हो तो अगर जिस जानवर को जुबा किया गया है उसका अगर नर अगर तुम्हारे लिए हलाल है तो औरतों के लिए हलाल होना चाहिए, अगर औरतों के लिए हराम है तो मर्दों के लिए भी हराम होना चाहिए। बाज को तुमने हलाल कर दिया, बाज को हराम कर दिया अपनी मर्जी से। अगर तुम दीन इब्राहिम के मानने वाले हो तो ये हलाल और हराम का सिस्टम कहां से लाए? जबकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो मुशरिक थे ही नहीं कि अल्लाह के अलावा किसी और के नाम से जुबा करे, वो तो वो थे कि अगर कोई गैरुल्लाह के आगे सिजदा करता तो उसको पूरा तोड़ फोड़ कर रख देते और कहते कि अगर ये वाकई तुम्हारे खुदा है तो पूछ लो तुम्हारे बड़े से कि आखिर इनकी दुर्गत किसने की है, अगर ये बोलता है तो पूछ लो। इब्राहिम तो ऐसे थे, वो मुशरिकों में से नहीं थे, तो गोया के मुशरिकीन भी इब्राहिम सलाम को अपना पेशवा इमाम मानते थे और उन्हें गर्व था, उन्हें क्या कहते हैं इस बात का एहसास और खुशी थी कि वो इब्राहिम सलाम के दीन के मानने वाले। तो मुसलमान यहूदी ईसाई और मुशरिकीन भी इब्राहिम सलाम को अपना इमाम और पेशवा मानते थे। अल्लाह कहता है قال إني جاعلك للناس إماما, कहा अल्लाह ने क्या है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हम तुम्हें सारे इंसानों के लिए इमाम और पेशवा बनाते हैं। आयत नंबर 124 का दूसरा टुकड़ा खत्म होता है। तीसरा टुकड़ा, قال ومن ذريتي, नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से एक और लफ्ज आया है कि वो हलीम थे। क्या थे? कुरान मजीद में आता इब्राहिम अलैहिस्सलाम ताल्लुक से वो हलीम थे। हलीम, हलीम किसको कहते हैं? औरंगाबादी हलीम नहीं, खाने वाली हलीम कहते, बुर्दबार, नरम दिल वाले। इब्राहिम सलाम हलीम थे, बुर्दबार, बड़े नरम दिल वाले थे, है ना?
जैसे अल्लाह ने कहा इब्राहिम मैं तुम्हें कयामत तक आने वाले इंसानों के लिए इंसानों का पेशवा इमाम बनाने वाला हूं, फौरन हाथ उठाया और कहा ऐ मेरे रब मेरी जरूरत थी, मेरी औलाद का क्या होगा, मेरे औलाद में कोई पेशवा इमाम बनेगा, ये फिक्र थी खुद बन जाए ये कमाल नहीं था उनका, ये था कि उनकी औलाद का क्या होगा, मैं जन्नत में चला जाऊं इतना काफी नहीं था उनके लिए, मेरी औलाद का क्या होगा। आज मुसलमानों का यही हाल है, खुद तो पढ़ लेंगे एक दो बार तीन बार नमाज और बच्चे को कभी नहीं बोलेंगे चल बेटा नमाज को, क्यों हम पढ़ ले रहे बस हो गया, वो जब जवान होगा बुढ़ापे जाएगा एक दो बार हज करके आएगा पांच बार उम्रे करके आएगा खुद नमाजें पढ़ लेगा, ये मुसलमान का अकीदा। इब्राहिम सलाम फौरन अल्लाह मेरी औलाद का क्या होगा, कौल अमीन दुर्रियत अल्लाह मेरी औलाद में से कोई पेशवा इमाम, यहाँ पेशवा इमाम का मतलब लीडरशिप नहीं मिल रही है, बादशाह और हुकूमत नहीं मिल रही है, यहाँ इमाम का मतलब मुत्तकीन इमाम, मुत्तकी लोगों का इमाम, नेकुकारों का इमाम। अगर किसी शख्स को कहा जाए कि ये अच्छे लोगों का सरदार है, इसका मतलब क्या है, सबसे अच्छा है ना, ये सबसे अच्छे का खिताब है, ये गोया कि आखिरत का परवाना है, कामयाब होने का परवाना सर्टिफिकेट है। तो इब्राहिम सलाम जानते थे कि चलो ये सर्टिफिकेट अगर मेरे को मिल रहा है तो मेरी औलाद में से किसको किसको मिलेगा आखिरत में कामयाब होने का परवाना, दुनिया में तो जी लेंगे जैसे भी तैसे भी पर आखिरत में क्या मेरी औलाद कामयाब होगी जन्नत में जाएगी, सवाल किया। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इस दुआ को भी कबूल किया, कबूल किया। अल्लाह ने इसका जिक्र कुरान मजीद में एक और जगह इस तरह कहता है सूरह अनकबूत सूरह नंबर 29 उसकी आयत नंबर 28, क्या कहा इब्राहिम सलाम ने, अल्लाह मेरी औलाद में से इमाम किसको बना रहा है, तो अल्लाह ने कहा चलो तुम्हारी ये दुआ भी हम कबूल करते हैं। गौर से सुने इस बात को, इब्राहिम सलाम ने दुआ की अल्लाह ने दुआ कबूल की, है ना, हर कोई कहेगा अल्लाह के नबी है नेकुकार है क्यों नहीं कबूल करेगा। आगे चलिए अल्लाह कहता है सूरह अनकबूत सूरह नंबर 29 आयत नंबर 28 وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ। और हमने इब्राहिम को इसहाक जैसा बेटा अदा किया, वो याकूब याकूब जैसा पोता अदा किया हमने, वो जअलना फी ज़ुर्रियतिही नुबुव्वा वल किताब, और फिर हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में हमने नुबुव्वत और किताब रखी। ये क्या है, इब्राहिम सलाम की दुआ का नतीजा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम में ही अक्सर अंबिया आए, इब्राहिम सलाम की औलाद में ही, ऐसा कि याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद यहूदी और ईसाई है ना, आज पूरे वर्ल्ड में मेजर रिलीजन्स यानी बड़े दीन अधियान जिन्हें कहेंगे, एक है इस्लाम उसके बाद ईसाईयत, यहूदी हमें कम नजर आते हैं मगर है वो हर जगह फैले हुए और डोमिनेटिंग है, ये कम होने के बावजूद भी डोमिनेटिंग, असर इनका ज्यादा है पूरी दुनिया पर, हर एक दुनिया के किसी मसले का हल हो इनसे पूछे बगैर नहीं होता, डोमिनेटिंग है ना। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में अल्लाह ने नबियों को और किताबों को नाजिल किया इब्राहिम सलाम की दुआ कबूल करके, वो अजरहु फी दुनिया दुनिया में अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अच्छा बदला दिया, वो इन्नो फिल आखिरत लमिन सालिहीन, और अल्लाह ने कहा कि ये आखिरत में नेकुकारों में से होंगे। सूरह अनकबूत की आयत नंबर 28 से बतला रही है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अल्लाह ने दुआ कबूल किया और उनकी औलाद में भी इमामत रखा पेशवाई रखा और उन्हें अफजल बनाया, जैसा कि इसी सूरह बकरा की ऊपर वाली आयत आयत नंबर 122 में अल्लाह कहता है वो अन्नी फज़ल्तुकुम अलल आलमीन, ऐ अहले किताब ऐ याकूब की औलाद ऐ इब्राहिम की औलाद हम तुम्हें सारे जहानों पर हमने तुम्हें फजीलत दी है। ये फजीलत क्या है, पेशवाई तो है, इमामत ही तो है, बड़ा बनाना ही तो है, और इन्हीं में अंबिया आए, इसका मतलब उनमें मुत्तकी परहेज़गार लोग भी थे और है। अल्लाह ने गोया के इब्राहिम सलाम की दुआ को कबूल की। ये हो गए तीन टुकड़े इस आयत के, अब चौथा और आखिरी टुकड़ा قال لا ينال احد الظالمين, फिर कहा अल्लाह ने
ला यनालु अहदिल ज़ालिमीन। ऐ इब्राहिम सुन ले, नहीं पहुंचता मेरा अहद जालिमों को, यानी ये अहद तो मैंने तेरे से कर लिया, तेरी दुआ कबूल कर लिया, तुझे भी इमाम बनाया, तेरी औलाद में से भी दुआ इमाम बनाया मैंने। और याद रख, ला यनालु अहद जालिमीन, जालिमों को मेरा अहद पूरा नहीं होता। तेरी औलाद में अगर कोई जालिम है, गुनहगार है, तो वो इमाम नहीं बन सकता, वो पेशवा नहीं बन सकता, वो मुत्तकी परहेज़गार नहीं बन सकता, वो जन्नत का हकदार नहीं बन सकता। यहां पर अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल करने के बाद भी अल्लाह ने कहा, इब्राहिम तुम्हारी दुआ तो कबूल की, मगर सिर्फ अच्छे लोगों पर ही हमारा वादा पूरा होता है। तुम्हारी नस्ल में जो बुरे लोग होंगे, ना खलफ जो लोग होंगे, ना अहल जो लोग होंगे, उनसे मेरा कोई वादा नहीं है कि मैं उन्हें जन्नत में दाखिल करूं। तुझमें तेरी औलाद में जो बुरे लोग होंगे, यकीन मैं उन्हें जहन्नम में दाखिल करूंगा। हालांकि तुम्हारी दुआ है, तुम्हारी दुआ है कामयाब। आयत के चौथे टुकड़े से मालूम हुआ, सबसे पहली नसीहत जो ये मिली कि चाहे कोई पीर ज्यादा हो, चाहे कोई पैगंबर ज्यादा हो, चाहे कोई साहब ज्यादा हो, चाहे कोई शाह ज्यादा हो, चाहे कोई वजीर ज्यादा हो, चाहे कोई सैयद ज्यादा हो, अल्लाह की निगाह में उसकी बुजुर्गी कोई काम नहीं है, अल्लाह की निगाह में उसकी कोई इज्जत नहीं है जब तक के वो नेक और सालेह ना हो। चाहे वो इमाम के, चाहे वो किसी भी इमाम का, किसी भी पैगंबर का, किसी भी रसूल का बेटा क्यों ना हो, अल्लाह की निगाह में वो बुजुर्ग और इज्जतदार नहीं है जब तक के वो अच्छा ना हो। जिस तरह अल्लाह ने कहा कि इब्राहिम तेरी औलाद में जो नाखलफ और नाअहल लोग होंगे, उनके तालु से मेरा वादा पूरा नहीं होगा, वो इमाम और मुत्तकी नहीं बन सकते, मैं उन्हें जन्नत में नहीं दाखिल कर सकता, क्योंकि वो नाखलफ और नाअहल लोग हैं, उनके तालु से मेरा वादा पूरा नहीं हो सकता। तो इस आयत सबसे पहली बात यह मालूम हुई कि जो बेअमल लोग होंगे, उनको चाहे वो किसी की औलाद क्यों ना हो, चाहे वो उनका हसब नसब कितना ही आला क्यों ना हो, उनका आला नसब अल्लाह की पकड़ से उन्हें बचा नहीं सकता। बड़ी प्यारी हदीस है सही मुस्लिम की, आप सल्लम कहते हैं, मम बत आदि अमलुहू वलम युसरे अभी नस्बहू। बिल्कुल ऐसे शेर का अंदाज कैसा होता है, वैसा ही अंदाज देखिए। हालांकि सही मुस्लिम की हदीस है, इससे मालूम होता है कि कुछ सोच समझ कर अशार के अंदाजे बनाए हुआ जुमला नहीं, बल्कि ये वही के जरिए से नाजिल की हुई हदीस है। इसलिए अहदीस से सही है, क्या है ये वही है, गैर मतलू, यानी वो वही जिसकी तिलावत नहीं होती मगर होती है अल्लाह की तरफ से नाजिल करता। देखिए अल्फाज कैसे है, वही अमल हूं, जिस शख्स का अमल उसको पीछे छोड़ दे, वाला मिस्र भी नस्बू, उसका खानदान उसका हसब नसब उसको आगे नहीं बढ़ा सकता। जो शख्स अमल में पीछे हो गया, चाहे वो सैयद हो, पठान हो, खान हो, चाहे वो पैगंबर ज्यादा ही क्यों ना हो, पैगंबर का बेटा या किसी पीर शहीद वली का बेटा क्यों ना हो, अमल में पीछे हो गया, उसको उसका खानदान आगे नहीं बढ़ा सकता, वो पीछे का पीछे ही रहेगा और अपनी बद अमल की वजह से जरूर जहन्नम में जाएगा, उसको कोई बचा नहीं सकता। ये हदीस और ये आयत यही बतला रही है। अब क्या वाकई इब्राहिम अलैहि सलाम की जो औलाद थी उनमें क्या वाकई कुछ ना हल ना खलफ लोग थे, बदतर लोग थे? जबकि कुरान तो कहता है इब्राहिम सलाम ने दुआ की, अल्लाह ने दुआ कबूल की। मुसलमानों का क्या अकीदा है? अल्लाह ताला नेकुकारों की दुआ रद्द नहीं करता, कबूल करता है ना। इब्राहिम सलाम की दुआ अल्लाह ने कबूल की, मगर अल्लाह इब्राहिम सलाम की दुआ रद्द भी कर रहा है। इस नुक्ते पे गौर कीजिए, कहकर अल्लाह ताला इब्राहिम सलाम की दुआ रद्द भी कर रहा है कि ऐ इब्राहिम तुम चाहकर भी अगर किसी गुनहगार के तालू से मुझसे मदद मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल नहीं कर सकता। मालूम हुआ कि अल्लाह ताला यकीनन नेकुकारों की दुआ कबूल करेगा, मगर अगर वो हक पर ना हो तो अल्लाह ताला उस नेकुकार की दुआ कबूल नहीं करता। इससे तो बड़ी नसीहत मुसलमान भी ये होनी चाहिए कि खुद अपना मुहासिबा करे और अपने खुद के नेक अमाल में जुट जाए, बजाए इससे उसके ऊपर तकिया लगाकर भरोसा करके जिंदगी गुजारने से बेहतर है कि खुद के अमल में जुट जाए। कहते हम तो फला नसब के हैं, हमारे पीर साहब फला हैं, जिस तरह
हिंदुओं के हर घर में एक भगवान होता है, 36 कोटी भगवान है। इस तरह आज मुसलमानों के हाल हो गया है, हर घर में एक ताक है जिसका हर एक घर का एक वली है, कहते हैं वो हमें बचा लेंगे। और अमल जीरो, सुबह कब उठते हैं पता नहीं, रात में कब सोते हैं पता नहीं, अल्लाह का न सही नाम मालूम है न अल्लाह के ताल से कोई इबादत उनके उनसे होती है। मगर हम तो फला खानदान के हैं, हम तो फला सज्जादा नसीर हैं, अल्लाह हमें बख्श देगा नहीं। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह रद्द कर सकता है कि देखो तुम में जो नाखलफ और नाअहल लोग होंगे उनके ताल से तुम्हारी दुआ मैं कबूल नहीं कर सकता, क्या वाकई इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह ने रद्द किया है? जवाब देखिए सूरह सौफात सूरह नंबर 37 उसकी आयत नंबर 113 में अल्लाह ताला कहता है वबशरनाहु बिइसहाक नबियन मिनस सालिहीन, और हमने इब्राहिम अलैहि सलाम को बशारत दी, खुशखबरी दी इसहाक जैसे बेटी की जो कि नबी है, नबी बने और नेकुकारों में से थे। वबारकना अलैही व अला इसहाक, हमने इब्राहिम अलैहि सलाम और इसहाक अलैहि सलाम और दोनों की औलाद में हमने बरकत भी रखी। इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद यानी कि इसहाक अलैहि सलाम की औलाद, इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद और इसहाक अलैहि सलाम की औलाद दोनों को अलग अलग क्यों जिक्र कर रहा है, जबकि इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद खुद इसहाक अलैहि सलाम है ना। इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद कहकर बात खत्म हो जाना चाहिए, मगर इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद वो बारकना अलैही व अला इसहाक, इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद में भी हमने बरकत दी और इसहाक अलैहि सलाम की औलाद में भी। इसलिए अल्लाह ने कहा क्योंकि यहूदी और ईसाई को खाली एक तरफा मालूम था, इब्राहिम अलैहि सलाम इसहाक अलैहि सलाम याकूब अलैहि सलाम बस यही सिलसिला मालूम था। इब्राहिम अलैहि सलाम के एक और बेटे इस्माइल अलैहि सलाम भी तो है जिनकी नस्ल में आपके और मेरे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उस चीज को भूल जाते। इसलिए अल्लाह ने कहा इब्राहिम अलैहि सलाम और उनकी औलाद गोया कि आप सल्लम का नस्ल, आप सल्लम की नस्ल, और इधर इसहाक अलैहि सलाम और उनकी औलाद यानी ईसा अलैहि सलाम, मूसा अलैहि सलाम, हारून अलैहि सलाम, सुलेमान अलैहि सलाम, सारे अंबिया इधर आए। इन दोनों की औलाद में अल्लाह कहता है हमने बरकत रखी। वो मिन ज़ुर्रियतिहिमा, अब अल्लाह कहता है इन दोनों की औलाद में, दोनों की औलाद मतलब चाहे इस्माइल की औलाद हो चाहे इसहाक की औलाद हो, दोनों की औलाद में मुहसिनुन अच्छे लोग भी रहे, अच्छे लोग भी हैं। वो ज़ालिमुन लिनफ्सिही मुबीन, खुले तौर पर अपने नफ्स पर जुल्म करने वाले ना खल्फ ना अहल लोग भी पैदा हुए। आयत सूरह सौफात की 113 में मालूम होता है कि इब्राहिम अलैहि सलाम की औलाद में ना खल्फ ना अहल बदतरीन लोग भी पैदा हुए जिन पर जहन्नम का हुक्म वाज़ह है उनके अमाल उनके कारकर्दगी की वजह से। बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं हम तो सैयद खानदान के हैं इसलिए अल्लाह हमको अजाब नहीं देता, नहीं तो क्या कहते हैं अरे हम हुजूर के मानने वाले हैं जो कि सरदारुल अंबिया हैं, हम चाहे कुछ भी कर लें नबी हमारी सिफारिश कर देंगे। जबकि नबी सही मुस्लिम की हदीस का हवाला देकर कह रहा हूं, नबी 1450 साल पहले ये कह चुके हैं कि मेरी सिफारिश हर उस शख्स के लिए है जो शिर्क न करे। अब सबके सब शिर्क में मुलविस है तो क्या फिर भी नबी की सिफारिश काम आएगी? जबकि नबी ये कह रहे हैं मेरी सिफारिश हर उस शख्स के लिए जो शिर्क न करे, अगर शिर्क करता है तो नबी की सिफारिश होगी? नबी खुद दुनिया में रहकर दावा करके जा रहे हैं कि मैं सिफारिश उसकी नहीं करूंगा तो शिर्क में मुलविस होगा। आज मुसलमान शिर्क में मुलविस है, बस गैर मुस्लिम बस खड़ा करके पूछ रहे हैं और मुसलमान लिटा के पूछ रहे हैं, वही सिजदा वही रुकू वही रोना वही धोना वही गिड़गिड़ाना बिल्कुल वैसा ही जैसे गैर मुस्लिम हजरात करते हैं। फिर भी अगर कहता है कि हम नबी की उम्मत है इसलिए हमें बख्श दिए जाएंगे तो अल्लाह कहता है इब्राहिम की औलाद को तो मैंने नहीं बख्शा, तुम नबी की उम्मत मेरे आखिरी नबी की भी अगर उम्मत हो मैं ना खलफ ना अहल बदतरीन लोगों को नहीं बख्शूंगा। तो ये आयतें हमें इन बातों की नसीहत करती है कि जहां अल्लाह ताला नेकुकारों की दुआ कबूल करता है वहां रद्द भी करता है। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला कुरान को समझने इस पर अमल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।